सो वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. दिस इज द लेक्चर 15 फॉर द सब्जेक्ट पावर सिस्टम एंड वन. सो फ्रॉम द पास्ट फ्यू डेज वी आर डिस्कसिंग रिगार्डिंग द परफॉर्मेंस ऑफ ट्रांसमिशन लाइन्स. सो फॉर डिस्कसिंग द परफॉर्मेंस ऑफ ट्रांसमिशन लाइन्स वी हैव टू कैलकुलेट द वोल्टेज रेगुलेशन एज वेल एज ट्रांसमिशन एफिशेंसी. We had already discussed. So, before starting the analysis of performance of short transmission lines, we had basically classified the transmission lines in three categories, named as short transmission line, medium transmission line, and long transmission line. So, in all these classifications, short transmission line, medium transmission line, and long transmission line, we had to calculate the value of voltage regulation and transmission efficiency along each classification. So, starting with the performance analysis of single phase short transmission lines. Okay. The first line states that the effects of line capacitance are generally neglected for a short transmission line. ठीक है, तो यहाँ पे मैं ऐसा नहीं कह रहा कि कैपेसिटेंस इफेक्ट इंट्रोड्यूस नहीं होता शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में. कैपेसिटेंस इफेक्ट इंट्रोड्यूस होता है शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में, लेकिन उसकी वैल्यू काफी कम होती है. हम फॉर द एनालिसिस पर्पस हम इसको निगलेक्ट करते हैं, ट्रांसमिशन शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन के कैपेसिटेंस इफेक्ट को. मीडियम में हम कंसिडर करेंगे, लॉन्ग में कंसिडर करेंगे, लेकिन शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में क्योंकि कैपेसिटेंस की वैल्यू काफी कम होती है, वी कैन निगलेक्ट इट. ठीक है, फॉर द एनालिसिस सेक ऑफ एनालिसिस पर्पस. सो देयरफॉर व्हाइल स्टडिंग द परफॉर्मेंस ऑफ लाइन, तो अगर कैपेसिटेंस का इफेक्ट हम कंसीडर नहीं करेंगे तो देयर आर ओनली टू टर्म्स, ओनली रेजिस्टेंस एंड इंडक्टेंस ऑफ द लाइन आर टेकन इनटू अकाउंट. वी आर निगलेक्टिंग द इफेक्ट ऑफ कैपेसिटेंस, सो ओनली दीज टू टर्म्स, रेजिस्टेंस एज वेल एज इंडक्टेंस आर टेकन इनटू द अकाउंट. So the equivalent circuit of a single phase short transmission line is shown in the figure below. Okay, so here the total line resistance and inductance, line ki jo total resistance hai aur jo inductance hai, they are shown as concentrated or lumped. I had already explained the meaning of lumped. इंस्टीड ऑफ बींग डिस्ट्रीब्यूटेड. ठीक है, सो लम्ड का मीनिंग मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है कि क्या होता है. सो द सर्किट इज अ सिंपल सीरीज सर्किट, आई विल शो इन दी बिलो. ठीक है, सो दीज आर दी फ्यू टर्मिनोलॉजीज विच वी वॉन्ट टू नो. लेट आई विल बी दी लोड करंट, R will be the loop resistance and XL will be the loop reactance. Cos phi s will be the sending end power factor. VR equals to receiving end voltage. Cos phi r equals to receiving end power factor. And VS will be the sending end voltage. So these are the few terminologies which we are going to use in the whole derivation. Okay. So this is the equivalent circuit diagram which I am discussing now. So here you can see that all the resistances of the transmission line are taken as lumped as a single resistance, and all the inductive reactances XL of the transmission line are taken as lumped XL. The combination of both these quantities is known as impedance of the transmission line. So impedance is basically the sum of resistance plus reactance, inductive reactance. So impedance is basically the sum of resistance and inductive reactance. So voltage across the load is VR and the sending end voltage is VS. Okay. So by looking at the phasor diagram, so by look, this is the phasor diagram for the equivalent circuit as shown in figure first ka second.
एंड द नेचर ऑफ लोड इज लैगिंग पावर फैक्टर लोड. ठीक है, जो लोड का जो नेचर है दैट इज ऑफ लैगिंग पावर फैक्टर. सो वी कैन से इफ वी कंसिडर द राइट एंगल ट्राइंगल ओ डी सी. ठीक है, हम ओ डी सी को कंसिडर करते हैं तो वी कैन सिंपली से दैट हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर ओ सी का स्क्वायर इक्वल्स टू बेस का स्क्वायर ओ डी का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर डी सी का स्क्वायर, वेयर ओ सी रिप्रेजेंट्स द सेंडिंग एंड वोल्टेज वी एस, ओ डी इक्वल्स टू ओ ई प्लस ई डी प्लस डी सी इक्वल्स टू डी बी प्लस डी सी. सो दिस इज द होल सेंडिंग एंड वोल्टेज. सेंडिंग एंड वोल्टेज इक्वल्स टू द सेंडिंग एंड वोल्टेज किसके बराबर होगी, रिसीविंग एंड वोल्टेज प्लस ड्रॉप अक्रॉस आई आर प्लस ड्रॉप अक्रॉस आई एक्स एल. ऑल दीज ड्रॉप्स आर शोन इन द फेजर डायग्राम. सो फॉर द डेरिवेशन पर्पस फेजर डायग्राम से हम डेरिवेशन करते हैं किसी भी ट्रांसमिशन लाइन की जब एनालिसिस करते हैं. सो दिस सेंडिंग एंड वोल्टेज इक्वल्स टू द रिसीविंग एंड वोल्टेज वी आर प्लस ड्रॉप अक्रॉस आई आर प्लस ड्रॉप अक्रॉस आई एक्स एल. ठीक है, सो हेयर ओ ई इक्वल्स टू द वैल्यू ऑफ ओ ई इक्वल्स टू वी आर कॉस फाइव आर. ये ओ ई की वैल्यू कितनी है, ये फाइव आर एंगल बना रहा है. ठीक है, इसके साथ वी आर के साथ हम जितनी भी एनालिसिस करेंगे आने वाले टॉपिक्स में सेंडिंग एंड वोल्टेज को रिसीविंग एंड वोल्टेज से रिलेट करेंगे. सो OE equals to VR, this is the angle cos phi R, plus ED, ED equals to the resistance drop equals to IR का whole square plus OB equals to VR sin phi R plus IXL. ठीक है, OB plus BC, BC equals to IXL, so this whole square. So sending end voltage can be written as under root lena hai both sides. Taking the under root both sides, square root both sides, yahan pe bhi square root le lena, yahan pe bhi square root le lena. To ye square root aur ye square kat jayega. Vs equals to under root of vr cos phi r plus ir ka square plus vr sin phi r plus ixl ka. So this is the sending end voltage. This whole is the sending end voltage. Sending end voltage. So percentage voltage regulation is defined as this we had already studied. The difference between the sending end voltage and the receiving end voltage with respect to the receiving end voltage multiplied by 100 times is the voltage regulation. Sending end power factor cos phi s. Sending end power factor cos phi s equals to base cos phi का क्या formula रहता है, base upon hypotenuse OD by OC. So cos phi का value रहता है OD upon OC. This is the value for sending end power factor cos phi s. ठीक है, so the value of OD is ओ डी किसके बराबर है, ओ ई प्लस ई डी के. ठीक है, सो वी आर कॉस फाइव आर, ओ डी किसके बराबर है, ओ ई, ओ ई वी आर कॉस फाइव आर प्लस ई डी, ई डी किसके बराबर है, आई आर के बराबर. तो यहाँ पे मैंने सब्सिट्यूट कर दिया. ठीक है, अपॉन ओ सी, ओ सी, ओ सी किसके बराबर है, ओ सी, ओ सी इक्वल टू वी एस. ठीक है, so by looking at the phasor diagram all the derivations we are deriving. So power delivered equals to kitni power receive hui hai, vr ir cos phi r, line ke losses kitne honge, I square or losses. So total power kitni sent hui hai, jitni power receive hui hai plus kitne losses hui hai, that will be the power sent out. So हमने यहाँ पे, मैंने बोला था आपको दो चीजें निकालनी है, द फर्स्ट वन इज ट्रांसमिशन एफिशिएंसी एंड द सेकंड वन इज वोल्टेज रेगुलेशन. सो बाय सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यूज ऑफ दीज पैरामीटर्स, पावर डिलीवर्ड
पावर रिसीव्ड डिवाइडेड बाय पावर डिलीवर्ड इफ मल्टीप्लाई बाय 100 विल बी द ट्रांसमिशन एफिशिएंसी। तो पावर डिलीवर्ड की वैल्यू यहां पे पुट कर दी, वी आर आई आर कॉस आई आर। पावर सेंट आउट की वैल्यू यहां पे पुट कर दी, मल्टीप्लाई बाय 100, दैट विल बी द ट्रांसमिशन एफिशिएंसी। सो व्हाइल कंटिन्यूइंग फर्दर एन अप्रोक्सीमेट एक्सप्रेशन फॉर दिस सेंडिंग एंड वोल्टेज। तो इसको हमने और हम एक इसका इसका भी अप्रोक्सीमेट सोल्यूशन निकाल सकते हैं। ठीक है, एन अप्रोक्सीमेट एक्सप्रेशन फॉर दिस सेंडिंग एंड वोल्टेज, सॉरी सेंडिंग एंड वोल्टेज, इसको हम मोर ओपन करते हैं इसको भी। वो कैसे आएगी अप्रोक्सीमेट एक्सप्रेशन? तो भी आएगी ड्रॉ परपेंडिकुलर फ्रॉम बी एंड सी ऑन ओए। ठीक है, एज शोन इन फिगर 2। ठीक है, द ओसी इज नियरली इक्वल टू ओए। तो अप्रोक्सीमेट सॉल्यूशन कैसे आएगा इसका? यहाँ पे ये जो ऊपर फेजर डायग्राम थी, यहाँ से इसको एक्सटेंड कर दो, बी से परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, सी से परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, ये जो ओ एफ लाइन बनेगी दैट इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू ओ सी, अप्रोक्सीमेट इक्वल्स टू ओ सी। तो यहाँ से देखेंगे ओ सी इक्वल्स टू ओ एफ, ओ एफ किसके बराबर है? ओ एफ है ओ ए प्लस ए एफ। ए एफ किसके बराबर है? ये जी पॉइंट है। ए एफ किसके बराबर है? ए जी प्लस जी एफ। ठीक है, तो जी एफ किसके बराबर है? इसके बराबर, जी एफ है इसके बराबर, बी एच के बराबर। ठीक है, सो वी कैन से दैट वी एस इक्वल टू ओ ए इक्वल टू वी आर, ए जी इक्वल टू आई आर कॉस फाई आर, बी एच इक्वल टू आई एक्स एल साइन फाई आर। सो दिस इज द सेंडिंग एंड वोल्टेज फॉर्मूला विच वी आर गोइंग टू यूज इन दी न्यूमेरिकल्स रिलेटेड टू शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन। दिस इज सेंडिंग एंड फॉर्मूला, आपको याद रखना है ये व्हाइल वी आर सॉल्विंग न्यूमेरिकल्स। आई एम यू आई विल यूज डायरेक्ट वैल्यूज फॉर सेंडिंग एंड वोल्टेज एंड द डायरेक्ट वैल्यूज फॉर ट्रांसमिशन एफिशिएंसी, बोथ द पैरामीटर्स वी हैव टू रिमेंबर। सो वी कैन ऑल्सो डू द कंक्लूजन फॉर दिस पर्टिकुलर टर्म। हम इसका कंक्लूजन कॉम्प्लेक्स नोटेशन में भी कर सकते हैं। तो फॉर दिस सॉल्यूशन इन कॉम्प्लेक्स नोटेशन द आंसर विल बी सेम, आंसर यही आएगा वी आर आई आर कॉस फाई आर आई एक्स एल साइन फाई आर, आंसर विल बी सेम। लेकिन ये जो फेजर डायग्राम है शोन इन फिगर 2, ये जो 2 फिगर है इसको थोड़ा सा टिल्ट करना पड़ेगा। इसको टिल्ट करेंगे तो ओ ए यहाँ पे आ जाएगा, ए बी डेटा है, ए बी यहाँ पे आ जाएगा, आई यहाँ से ले लेंगे, बाकी सारा सिमिलर लेगा। ठीक है, इसको टिल्ट कर दिया मैंने फेजर डायग्राम को। अब कॉम्प्लेक्स नोटेशन में क्या है वी आर, अब कॉम्प्लेक्स नोटेशन में हमें याद रखना है कि वैल्यूज कौन कौन सी पुट करनी है। ठीक है, ठीक है, सो एज यू ऑलरेडी नो दैट सेंडिंग एंड वोल्टेज इक्वल्स टू द रिसीविंग एंड वोल्टेज प्लस लॉसेस। ठीक है, सेंडिंग एंड वोल्टेज इक्वल्स टू रिसीविंग एंड वोल्टेज प्लस लॉसेस। तो रिसीविंग एंड वोल्टेज में वी आर प्लस, इसको कॉम्प्लेक्स फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा हूँ, एनी पोलर क्वांटिटी इज कन्वर्टेड इन टू अ रेक्टेंगुलर फॉर्म, वी आर प्लस जे नॉट, ये मतलब जीरो ही है, तो वी आर इक्वल टू वी आर प्लस आई जो है, आई की वैल्यू आपको ये सब्सटीट्यूट करनी है, कॉस थीटा माइनस आयोटा साइन थीटा, और जे की जेड दिस इज द इम्पिडेंस दैट इज द सम ऑफ रेजिस्टेंस प्लस इंडक्टिव रिएक्टेंस। सो वी कैन से दैट वी एस इक्वल टू वी आर प्लस आई जेड। ठीक है, तो अब हमने क्या करना है, हमने यहाँ पे सब्सिट्यूट करनी है सारी वैल्यूज। ठीक है, सब्सिट्यूट कैसे करनी है? वी एस की, वी एस एज इट इज, वी आर की जगह कॉम्प्लेक्स नोटेशन पुट करो, आई की जगह जो ऊपर वैल्यू अभी लिखी है वो पुट करो, जेड की जगह आर प्लस जी एक्स एल पुट करो। ठीक है, तो सभी को हम आगे मल्टीप्लाई करेंगे, आगे हम सभी को मल्टीप्लाई करेंगे, एड ऑन करेंगे,
हमारा आंसर रहेगा दिस इज वी एस स्क्वायर स्क्वायर रूटिंग बोथ साइड, तो ये स्क्वायर और ये कट जाएगा, वी एस इक्वल्स टू दिस टर्म। ठीक है, जो रूट की जो सेकंड टर्म है उसकी वैल्यू काफी स्मॉल है, तो वी कैन निगलेक्ट इट, तो फाइनल आंसर मिलती है दिस। सो दिस आंसर इज इक्विवेलेंट टू द आंसर कैलकुलेटेड अबव, दिस दिस बोथ द टर्म्स आर सिमिलर बट द मेथड फॉर कैलकुलेटिंग इज डिफरेंट। सो वी कैन से दैट द फॉलोइंग पॉइंट्स मे बी नोटेड, the following points may be noted, the solution in complex notation form is in more presentable form, the approximate formula for sending and voltage is this which fairly gives correct results for lagging power factor loads, however appreciable error is caused for leading power factor load. jo humne short transmission line mein sending and voltage ki value nikali hai, that formula holds good for lagging power factor loads only, but appreciable error is caused for leading power factor loads also, therefore approximate expression for vs could be used for lagging power factor loads. So this is all I want to discuss for today. If you want to ask anything you can ask me. Yeah.